खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए। केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान को दिल्ली के एस्कॉर्ट्स अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सांस लेने में तकलीफ के बाद पासवान को अस्पताल में भर्ती कराया गया। केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान की तबीयत बिगड़ गई है। दिल्ली के एस्कॉर्ट्स अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया है।